के अस्सलाम वालेकुम भैया। सुबह से मैं मोरो में आया हूँ अमित भाई के यहाँ नड़ाले में। बड़े शानदार कबूतर उड़ रहे हैं इनके, जवाब ही नहीं है। 11:30 बजे से हवा है कबूतर ये नहीं नीचे। 5:30 बज रहे ये कबूतर भैया इनके अमित भाई के। 24 चल रहे हैं, 4:10 पे कबूतर बैठ गया इनका। ये चल रहे और सब खिलाड़ी हो रहे भाई। बहुत शानदार शौक हो रहा, साफ़ सुथरा शौक है, कोई चल बट्टा नहीं है। ये चल रहे भैया कबूतर हाइट पे। ये इनका सेटअप है अमित भाई का। ये और खिलाड़ी भैया ये रहे, बाहर से देख रही पब्लिक। बहुत शानदार कबूतर उड़ रहे हैं इनके।